बड़ी भूख लग रही है, मैं कहाँ जाऊं? कुरबिल, ये क्या खा के देखती हूँ। चलो। हाँ भाई साहब, आपको क्या खाना है? मेरे को कुरबेल खाना है जो आप बेचते हो। ठीक है भैया, मैं अभी बना के देती हूँ। आपको 20 रुपए का खाना है, 15 रुपए का खाना है, 10 रुपए का खाना है या फिर 50? भैया मुझे ना 15 का दे दो। ठीक है भाई साहब, मैं अभी बना के देती हूँ। प्याज, थोड़ी टमाटर, थोड़ा। भाई साहब, हमारे यहाँ की कुलबेल बहुत फेमस है। अंदर हम डालेंगे नमक, थोड़ा सा मिर्ची। आपको मीडियम मिर्ची खानी है या फिर बहुत ज़्यादा? भैया मेरे को ना मीडियम मिर्ची दे दो। ठीक है, अभी डाल। इसमें हम डालेंगे चाट मसाला। भैया नींबू डलवाओ? हाँ भैया डाल दो। ठीक है भैया, अभी डालती हूँ। हमारे यहाँ की कुलबेल बहुत मस्त है। लो भैया, आपकी कुलबेल तैयार है। चलिए खा के देखती हूँ। भैया इतनी मस्त है। अच्छा भैया ये लो, आपके कितने हुए थे? 15। हाँ। आपके 15 रुपए हैं। मेरे पास 15 का छुट्टा तो नहीं है भैया, बस 20 का मिल जाएगा। 1 मिनट में देखता हूँ। कहाँ गया कहाँ गया? ये 10 का ये लीजिए, और ये लीजिए 10 का। ठीक है ना? हाँ, ये मैंने गलती से दे दिया था आपको। ठीक है, चलो भैया छुट्टा। थैंक यू। यार, इतनी भूख लग रही है और कुलबेल के पास इतने सारे कस्टमर। चल चल चल, मैं नहीं खाता हूँ। चलो चलते। भैया, आपके पास कुलबेल मिलेगी? हाँ भैया मिलेगी मिलेगी। भैया कितने रुपए की मिलेगी? 15 की, 20 की और 25 की। भैया 25 वाली दे दो। ठीक है भैया, आप 25 की दे दो। ठीक है भैया, मैं आपके लिए 25 की प्लेट बनाता हूँ। सबसे पहले तो एक कटोरी लेंगे, उसमें प्याज। भैया प्याज थोड़ी ज़्यादा प्याज होगी भैया, क्योंकि 25 वाली है ना, मस्त बनेगी चटपटी। ठीक है भैया, ठीक है। बढ़िया चटपटा बनेगा आपके लिए। हमारी कुलबेल पूरी दुनिया में फेमस है ग्वालियर में। जैसे बहुत कस्टमर आता है तो खुला पैकेट रखा हुआ था कुछ। भैया अब हम डालेंगे इसमें। आपको कम मिर्ची चाहिए कि ज़्यादा? भैया मीडियम कर दो। ठीक है भैया, करता हूँ। मीडियम करनी है ना आपको? ठीक है, तो थोड़ी कम डालूं, तो चटपटी होने के लिए थोड़ी सी वो होगी।
भैया देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत मस्त बनेगी ये लीजिए। ठीक है भैया। ऐसे कर रही टेढ़ा पूरा का पूरा। तो मैं भैया टेस्ट करके देखती हूँ। वाह भैया कितनी अच्छी बनाई है। भैया और खाइए, और प्लेट चाहिए तो बना देंगे आपके लिए। भैया इतना टेस्टी बना है कि मैं दिन भर खा सकती। क्या बनाया है भैया, मैं आपके यहाँ रोज आऊंगा। ठीक है भैया, आइए आइए। अरे भैया आपने तो पूरी खत्म कर दी। हाँ भैया बहुत टेस्टी बनाया। ये देखो, मजा आ गया। ये 25 पैसे दे दो, 25 रुपये। हाँ भैया खुले नहीं है ये, मैं देखती हूँ जरा। भैया आपने इतनी अच्छी बनाई कि मैं चाहती हूँ कि आप 50 रुपये लो, और ये मेरा आप उधार समझो। मैं आपके अरे थैंक यू, आइए आइए, रोज आइए। So guys, hope you like this video. So Keep watching our channel. so and like this video and subscribe to our channel. So take care and bye bye. Bye bye.